तस्वीर और वीडियो ही नहीं, कार नंबर 9777 इसके जरिए भी कफ सिरप के तस्करों और धनंजय सिंह का कनेक्शन जोड़ा जा रहा है। पुलिस थाने के बाहर खड़ी यूपी 65FN 9777 नंबर की यही वो गाड़ी है जिसे अमित टाटा से जब्त किया गया है। 9777 ये धनंजय सिंह का पसंदीदा नंबर माना जाता है। इसी नंबर सीरीज की गाड़ियों के साथ उनके काफिले की तस्वीरें वायरल होती हैं। और ये तीसरी तस्वीर देखिए जिसमें 9777 नंबर की गाड़ी के साथ अमित टाटा ने फोटो खिंचवाई और फेसबुक पर पोस्ट कर रखी है।